बसमिल्ल इल्मी मंतिक में कज़िये की बहस में एक कज़िया है जिसे कहते हैं कज़िये मासूरा उस कज़िये मासूरा के अंदर अफराद का एतबार होता है कज़िया मासूरा की फिर आगे चार सूरतें बनती हैं एक मुज़बा कुलिया मुजबा जुजिया कुलिया और सालबा जुज़िया इस कलीत बाजियत पर दलालत करने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं उनको कहते हैं सूर। अब सालिब जुजिया के सूर में से एक सूर ये है कि कज़िया अगर हमलिया है तो उसके लिए इस्तेमाल होते हैं लईसा कुल और अगर वो शर्तिया मतसिला है तो उसके लिए इस्तेमाल होता है लईसा कुल्लमा। अब यहाँ पर बात यह है ये जो लईसा कुल है या लईसा क्लमा है तो ये इसका इस्तेमाल कैसे होगा अब वो इसको समझ नहीं पाते कि जनाब ये ाल जुज़िया इससे कैसे साबित हो रहा है तो याद रखिए इसकी बहुत आसान सी पहचान है तो वो पहचान आज अर्ज़ करता हूँ और फिर एक और काम जो ख़ास है और इस वीडियो बनाने का मकसद भी वो यही है कि हम उर्दू के अंदर इसके लिए कौन से लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो वो चीज़ आपके सामने रखनी है कि जो लईसा है इसका मतलब नहीं और कुल का मतलब है तमाम यानी तमाम की नफी इसको हम यूँ भी ताबीर करते हैं कि सलबलमूमूम यानी उमूम की जगह लफ्ज़ उमूम की जगह पर आप कुल रखें और सलब नफी तो सलब अमूम का मतलब हुआ तमाम की नफी करना यानी अगर इसकी मिसाल सुनिए अगर मैं किसी से पूछता हूँ कि जनाब क्या आज तमाम हजरात आए हुए हैं तो वो कहते हैं नहीं आज तमाम नहीं आए मतलब कुछ गैर हाजिर है ये जो तमाम की नफी की जा रही है ना और बाज़ का सबूत और बाज़ की नफ़ी यहाँ पर जो मफहूम हो रही है इसको कहते हैं सलबुल एक होता है सलब उसका मतलब सब की नफी आज कोई भी नहीं आया ये अमूमस सलभ है तो यहाँ जो लईसा कुल या लई सामा है इसका मतलब होता है कि कुल की नफ़ी करके बात को साबित करना अब यहाँ पर मैं उर्दू की चंद मिसालें पेश करता हूँ मिसाल के तौर पर हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती अब यहाँ पर देखें तो उर्दू के अंदर भी लफ्ज़ हर ये मुजबा कुलिया का सूर है उर्दू के अंदर और नहीं ये नफ़ी है सलब है लिहाजा हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती का मतलब है कि बाज चीजें बाज जो चमकने वाली चीजें होती हैं वो सोना नहीं होती तो अब यहां पर अगर आप देखें तो ये साल जुजिया का माना दे रहा है अब इसी तरीके से हर बिदअत गुमराही नहीं होती का मतलब क्या हुआ कि जनाब बाज बिदअतें ऐसी हैं कि जो गुमराही हैं और बाज ऐसी हैं कि जो गुमराही नहीं हैं तो अब इस तरीके से ये हमारी उर्दू के अंदर भी ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं अब सवाल यह है और दिलचस्प जो चीज़ है वो ये है कि हम किस तरीके से ख़ुद अपनी मिसालें बना सकते हैं इस तरह की तो उसका उसके लिए अर्ज़ यह है कि बहुत आसान तरीका है कि आप ऐसा करें कि कुल की नफ़ी कर दें अब कुल की नफी आप कैसे करेंगे उसकी मैं आपको आपके सामने वो चंद चीज़ें रखता हूँ मसलन कोई एक ऐसा आप मजबा कुलिया बनाएं उर्दू के अंदर कोई ऐसा बनाए कि जो दुरुस्त ना हो समझाने के लिए मिसाल कायम करने के लिए मैं अर्ज कर रहा हूं मिसाल के तौर पर मैं कहता हूं कि जनाब तमाम अमीर तमाम अमीर इज्जतदार होते हैं मुअज्जज़ होते हैं तो अब अगर मैं ये जुमला कहता हूं तो सामने वाला कहेगा नहीं नहीं यार ये बात आपकी सही नहीं है मैंने कहा फिर आप क्या बोलते हैं उन्होंने कहा नहीं जनाब सारे अमीर मुअज्जज़ नहीं होते अब देखो सारे हर ये जो इस तरह के अल्फाज हैं ये उर्दू के अंदर मूजबा कुल्हे के लिए इस्तेमाल होते हैं और फिर उसकी यहां पर नफ़ी की जा रही है इसी तरीके से मैं कहता हूं कि हर जहीन तालब इम मेहनती होता है सामने से कोई बोलेगा नहीं नहीं ऐसा नहीं होता हर जहीन तालब इल्म ये मेहनती नहीं होता मैंने कहा कि हर जहीन तालब इ मेहनती होता है उसने कहा नहीं नहीं हर तालब इलम हर जहीन तालब इन वो मेहनती नहीं होता मतलब क्या बास का सलब पाया गया इसी तरीके से आप कोई भी जुमला बोले कि जिसके अंदर मुजबा कुलिया वो बन रहा हो और वो दुरुस्त ना हो तो अगला बंदा फौरन उसका जो रिएक्शन करके जो जवाब देगा वो सालब जुजिया होगा उसकी जो नफी करेगा वो तो बिल्कुल ये ऐसे ही है जैसे लईसा कुल या लईसा कुल्लम अब इसकी माँ की मिसाल ले लें कुल्लम की ये मसलन मैं कहता हूँ कि जनाब जो जो चीज़ चमकती है वो सोना होती है अब ये मैं मुतसला पे लेके गया उसको शर्तियाँ पे लेके गया यानी कुल्लम तो अगला बंदा कहते है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि हर हर वो चीज़ के जो चमकती हो वो सोना नहीं होती ये जो उसने सलब किया है ये हो गया लईसा कुल्लम पहले था लईसा कुल और अब है लईसा कुल्लमा। तो इस तरीके से ये जो लईसा कुल है या लईसा कुल्लमा है ये हमारी उर्दू ज़बान के अंदर भी बल्कि मैं समझता हूँ कि हर जबान के अंदर ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपकी ये आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदा मंदित होगी परार हमें इल्म नाफ़ीअता फ़रमाए और इम गनाफ़े से महफूज फरमाए